हेलो एवरीवन, ये जो आप मेरे पीछे बॉक्स देख रहे हैं ये था हमारे हायर के नए रेफ्रिजरेटर का, जो कि अभी खाली कार्टन पड़ा है क्योंकि रेफ्रिजरेटर हमने रिप्लेस कर दिया है। तो ऐसा क्या हुआ कि विद इन 1 वीक आफ्टर परचेजिंग हमें हायर का रेफ्रिजरेटर रिप्लेस करके किसी अदर ब्रांड का रेफ्रिजरेटर लेना पड़ा। मैं आपको बताती हूँ। एक्चुअली फ्यू डेज़ बैक ही हमने बैंगलोर मूव किया था, तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक्स में जो हमने चीज़ परचेज़ की वो थी हायर का रेफ्रिजरेटर। सो हायर हमने दिस टाइम इसलिए चूज़ किया था क्योंकि इट वॉज कमिंग विद मैनी फीचर्स। इसमें 18 फीचर्स थे और ये कन्वर्टिबल था। और इसका जो स्पेशल फीचर था, इसका फ्रीज़र बॉटम में था और फ्रिज ऊपर। सो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल एक्सेट्रा निकालने के लिए बार बार बेंड ना होना पड़े, इसलिए इसका फ्रूट एंड वेजिटेबल बॉक्सेस ऊपर थे। और इसका एक्सटीरियर, इंटीरियर और कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी थी। इट वॉज कमिंग विद 276 लीटर्स कैपेसिटी और काफ़ी रिजनेबल रेंज में भी था। हमने इसे लिया था अराउंड 29,000 में विद 2 ईयर्स ऑफ एक्सटेंडेड वारंटी। पर हमारा एक्सपीरियंस हायर के साथ अच्छा नहीं रहा क्योंकि फर्स्ट डे से ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा था। इसका फ्रीज़र वाला सेक्शन कूलिंग कर रहा था लेकिन फ्रिज वाला सेक्शन बिल्कुल भी कूलिंग नहीं कर रहा था। तो फर्स्ट फ्यू डेज़ में हमने ये चीज़ नोटिस नहीं की, बट धीरे धीरे जैसे फूड आइटम्स इसमें ख़राब होने लगी तो हमने इसके रिलायंस डिजिटल के कस्टमर केयर में कॉल किया, क्योंकि हमने इसे रिलायंस डिजिटल से परचेज़ किया था। उन्होंने सेम डे ही अपना टेक्नीशियन यहाँ भेजा। उसने पूरा ओपन करके देखा फ्रिज एंड ही फाउंड आउट दैट इट हैज़ सम सेंसर रिलेटेड प्रॉब्लम। तो हमने अगेन कंप्लेन किया कि वी वांट रिप्लेसमेंट फॉर दिस फ्रिज, वी डोंट वांट रिपेयर। सो इसमें रिलायंस डिजिटल भी काफ़ी सपोर्टिव रहा, उन्होंने काफ़ी कॉपरेट किया एंड दे एग्रीड टू रिप्लेस इट विद अदर ब्रांड रेफ्रिजरेटर विदाउट एनी क्वेश्चनिंग। सो उनके पास सेम ब्रांड में सेम मॉडल अवेलेबल भी नहीं था उस टाइम। एंड दिस टाइम हमने लिया है LG का रेफ्रिजरेटर और उसको मैं यूज़ कर रही हूँ मोर देन 1 मंथ से एंड इट इज़ वर्किंग परफेक्टली फाइन एंड आई विल शो यू दैट। लेट्स सी। सो ये है हमारा नया LG का रेफ्रिजरेटर एंड इट कम्स विद इन्वर्टर, लीनियर कंप्रेसर एंड 10 years वारंटी। एंड इसकी पावर सेविंग है 3 stars and its capacity is gross volume 335 liters and storage volume 307 liters and model number you can see here। और इसका जो कंप्रेसर है दैट इज़ इन्वर्टर लीनियर, मीन्स इट मेक्स लेस साउंड, 25% लेस साउंड एज कम्पेयर टू अदर रेफ्रिजरेटर्स। नाउ लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड। इसकी इनसाइड स्टोरेज काफ़ी अच्छी है क्योंकि फ्रिज की कैपेसिटी भी ज़्यादा है। यू कैन सी पुल आउट ट्रे हियर जिस पे मैंने मिल्क पैकेट एंड कर्ड पैकेट स्टोर किया है। और इसके नीचे है 2 ग्लास रैक्स जिसका टफेंड ग्लास है और इनकी हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, दीज आर एडजस्टेबल। और नीचे 2 स्टोरेज बॉक्सेस है, 1 इज़ फ्रेश जोन फॉर फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स स्टोर की है एंड दिस इज़ कन्वर्टिबल बॉक्स और इसका टेम्परेचर आप कंट्रोल कर सकते हैं, लो एंड हाई एंड इट्स मीडियम। सो इसमें मैंने फ़िलहाल फ्रूट्स स्टोर किए हैं एंड इट हैज़ डोर कूलिंग ऑल्सो, जो यूजुअली अदर रेफ्रिजरेटर्स में नहीं होती है। सो आपका जो भी कोल्ड ड्रिंक्स एक्सेट्रा है यहाँ पे आप प्रॉपरली कूल कर सकते हैं स्टोर करके। ये जो आप बीप साउंड सुन रहे हैं ये इसका डोर का है। अगर डोर थोड़े टाइम तक ओपन रहता है तो ये बीप करता है, दिस इज़ डोर अलार्म। एंड इसका टेम्परेचर आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, दिस इज़ टेम्परेचर कंट्रोल पैनल फॉर फ्रिज एंड फ्रीज़र। एंड नाउ इट्स फ्रीज़र, डूल फ्रिज है, मीन्स इसका आप फ्रीज़र जो है फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर नीचे आपकी स्टोरेज थोड़ी कम पड़ जाती है, सामान ज़्यादा है, तो आप इसके फ्रीज़र को फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हैं इस वाले पैनल से। एंड जो भी आपकी फूड आइटम्स है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल एक्सेट्रा, वो यहाँ पे आप स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे भी डोर स्टोरेज भी है एंड दिस इज़ आइस मेकर। सो यहाँ पे आइस बना सकते हैं और इसका यही एडवांटेज है कि आप इसके फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हैं। पर फ़िलहाल मेरे लिए इसका कोई यूज़ नहीं है क्योंकि इतने मुझे स्टोरेज की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
सो आपके जो भी ड्राई स्पाइसेस या पल्सेस एक्सेट्रा है वो आप इस वाले सेक्शन में स्टोर कर सकते हैं, इसको फ्रीज में कन्वर्ट करके, ताकि वो लंबे टाइम तक फ्रेश रहे। सो दिस इज़ ऑल अबाउट माई LG रेफ्रिजरेटर एंड इसकी कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है एंड इट्स प्राइस इज़ अराउंड 38,000। मैं इसको अराउंड 1.5 मंथ से यूज़ कर रही हूँ एंड आई एम हैप्पी विद द प्रोडक्ट।